वन। कौन सा जानवर अपने पैर से नहीं कूद सकता? ए कंगारू, बी शेर, सी हाथी और डी घोड़ा। आंसर है हाथी। कौन सा फल कभी पेड़ पर नहीं उगता? ए आम, बी केला, सी तरबूज और डी अंगूर। आंसर है तरबूज। 3। कौन सा देश ऐसा है जहां सूरज कभी नहीं डूबता? ए रूस, बी नॉर्वे, सी जापान, डी अमेरिका। आंसर है नॉर्वे। वह कौन सी चीज है जो पानी में गिरने पर भी गीली नहीं होती? ए रुई, बी परछाई, सी लकड़ी, डी पत्थर। आंसर है परछाई। 5। कौन सी चीज जितनी निकालो उतनी बढ़ती जाती है? ए आग, बी पानी, सी गड्ढा, डी हवा। आंसर है गड्ढा। ऐसा कौन सा जीव है जो बिना हड्डी के खड़ा रहता है? ए इंसान, बी पेड़, सी सांप, डी मछली। आंसर है पेड़। कौन सी नदी समुद्र में नहीं मिलती? ए गंगा, बी यमुना, सी लूनी, डी गोदावरी। आंसर है लूनी। कौन सा रंग आंखों को सबसे पहले दिखता है? ए नीला, बी लाल, सी पीला, डी हरा। आंसर है पीला। माँ की दुआ और आपकी सपोर्ट ही मेरी सबसे बड़ी पावर है, इसलिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो और दिल से सब्सक्राइब करो। 9। कौन सा ग्रह पृथ्वी का जुड़वा कहलाता है? ए मंगल बृहस्पति, सी शुक्र, डी शनि। आंसर है शुक्र। 10। कौन सा जानवर इंसान की तरह हाँस सकता है? बंदर, हाइना, सी डॉल्फिन, डी ऊंट। आंसर है हाइना।